Our next speaker is Pastor Paul Emmanuel. And Pastor Paul Emmanuel is a very radical person. वो पक्के सोच रखने वाले व्यक्ति हैं. So if any of you are having any radical ideas, तो आपके अंदर में अगर कोई एक ऐसे चिंता आ रही है, radical ideas on how to give the gospel to somebody else, सुसमाचार को कैसे प्रचार करें उसके लिए, please meet Pastor Paul after the session. तो Pastor Paul Emmanuel के साथ session के बाद आप मिल सकते हो. All right, join us in welcoming Pastor Paul Emmanuel. Pastor Paul Emmanuel को स्वागत करते हैं और Pastor James का भी. Pastor Paul also is our associate pastor at East Bangalore East. Pastor Paul APC East में associate pastor का role भी निभाते हैं. And he is our life group coordinator also. और वो life group को coordinate भी करते हैं. Thank you. धन्यवाद. All right. Good afternoon. Shubh dopahar sabhi ko. All right, so throughout this conference, we've been talking about wonderful characters of God. और इस सम्मेलन भर में हम जो हैं परमेश्वर के अलग अलग जो चरित्र के जो लोग हैं उनके बारे में देखते आए हैं. We talked about Samson and how God called Samson. और हमने शिमशोन के बारे में देखा किस तरह से परमेश्वर ने उसे बुलाया. Pastor Nancy spoke about Esther and Ruth. और Pastor Nancy ने जो है Esther और Ruth के बारे में बताया. So this session I'll be talking about the life of Daniel. और इस सत्र में मैं Daniel के जीवन के बारे में आपको बताऊंगा. How many of you have heard of Daniel? कितने लोगों ने Daniel के बारे में सुना? I'm sure, yes, all of us. हम सब ने सुना है. And what is the first thing that comes to our mind when we say the name Daniel? जब हम नाम Daniel का लेते हैं तो पहली बात कौन सी हमारे दिमाग में आती है? Daniel in the lion's den. Daniel जो है सिंह के गुफे में. Okay, so before he went into the lion's den, there were many things that Daniel had to go through. और सिंह के गुफे में जाने से पहले Daniel को बहुत सारी चीजों से गुजरना पड़ा. So today in this session, we'll try to just glean a few lessons from the life of Daniel. और आज के इस सत्र में हम Daniel के जीवन में से कुछ सीख जो है हम खींचना चाहेंगे हमारे लिए. I believe that we will learn, we will apply it in our lives. और मेरा मानना है कि हम उसे सीखेंगे और हमारे जीवनों में लागू करेंगे. So don't sleep. तो सोना मत. All right, so the topic is consecrated to God and dedicated to work. और जो विषय है परमेश्वर के लिए पवित्र बन के हम अलग किए गए हैं और उसके काम के प्रति निष्ठावान हैं. There's two important words in this. दो महत्वपूर्ण शब्द हैं. Consecrated, अलग किए गए पवित्र, and dedicated, और लगन के साथ लगाव के साथ काम. Okay, let's all say this. Consecrated. सब लोग कहे अलग किए गए पवित्र. Say this, dedicated. और लगन के साथ में. Right. So we're going to look at these two words. हम इन दो शब्दों के पास देखने वाले हैं. What does it mean to be consecrated? और अलग किया जाने का मतलब क्या है? Now all through the Old Testament, we see that God consecrated His people. और पुराने नियम भर में हम देखते हैं कि परमेश्वर अपने लोगों को अलग करता पवित्र करके. God consecrated days. Festivals. और परमेश्वर ने ऐसे दिनों को ऐसे अलग अलग त्योहारों को नियुक्त किया कि ये पवित्र है. The word consecrate means to dedicate yourself or separate yourself for the service of God. और ये जो अलग किए जाने वाली बात है अपने आप को अलग कर लेना है परमेश्वर की सेवा के प्रति दे देना अपने आप को. To stay away from things that are unclean that can contaminate our life. और ऐसी चीजों से हम दूर रहना है जो अशुद्ध है जिससे हमारे जीवन में दूषण फैला सकते हैं. You know, the Bible says God is holy. So be holy. और शास्त्र कहता है कि परमेश्वर पवित्र है इसलिए तुम भी पवित्र बनो. So what is consecration? It is separating yourself from the things of this world. और अलग करने की बात क्या है कि अपने आप को संसार की चीजों से अलग कर लेना है. Separating ourselves from unclean things. और जो अशुद्ध बातें हैं चीजें हैं उनसे अलग कर लेना अपने आप को. From the things of the flesh. और जो शरीर की चीजों से अलग करना है. And living a life that is holy unto God. और ऐसा जीवन जीना है जो परमेश्वर के लिए पवित्र है. And this relationship that we build with this perfect God. और ये जो रिश्ता जिसे हम बनाते हैं इस सिद्ध परमेश्वर के साथ में. Brings consecration in our life. इसके द्वारा हमारे अंदर वो पवित्र अलग करने की बात को ले आता है. One of the examples that I always use is if we take a glass of clean drinking water. और एक उदाहरण जिसका मैं हरदम इस्तेमाल करता हूँ वो ये कि यदि आपने एक पानी का साफ पानी का ग्लास लिया. I just put a drop of
poison in it. और उसके अंदर जो है जहर का एक सिर्फ एक बूंद डालें. Will we drink it? क्या हम पिएंगे उस पानी को? Yes or no? हाँ या ना? Why? But the whole glass is clean. क्यों? बाकी का तो पानी साफ है. It's just one drop of water. Maybe there's 1 liter of water, but just a drop of poison. और शायद 1 liter पानी है वहाँ पर, और लेकिन उसमें सिर्फ जहर का एक छोटा बूंद है. We wouldn't drink it because we know the entire water has been contaminated. और हम वो पानी को नहीं पिएंगे क्योंकि हम जानते हैं कि वो पूरा पानी जो है वो दूषित हो चुका है. When we consecrate ourselves to God, और जब हम परमेश्वर के लिए अपने आप को अलग कर देते हैं. The next slide shows some of the definitions is to set apart ourselves for the service of God, to devote a purpose, to be sincere to God. और वहाँ पर जो अलग कुछ कुछ परिभाषा दी गई है कि परमेश्वर की सेवा के लिए अपने आप को अलग कर देना और पूरी तरह से एक उद्देश्य के लिए पूरी खराई के साथ में निष्ठावान बने रहना. और अगला ये है कि हम जो है पवित्र बनना और एक ऊंचे उद्देश्य के लिए अपने आप के को पूरी तरह से लगा देना. Right? Everyone with me? सब लोग मेरे साथ हैं? Yes? Okay. What does it mean to be dedicated? और अपने आप को पूरे मन से निष्ठावान रूप से मन लगा देना, इसका मतलब क्या है? Dedication simply means giving yourself for a purpose. और साधारण रूप से यह है कि एक उद्देश्य के लिए खुद को पूरी तरह से समर्पित कर देना. It involves stepping out of your comfort zone. और इसमें वो बात शामिल है जहां पर आप अपने आरामदायक स्थिति में से बाहर कदम बढ़ा रहे हो. When you and I are dedicated to something, we are willing to take an extra step. और जब हम किसी बात के लिए पूरी तरह से समर्पित है, निष्ठावान है, तो हम एक अगला कदम लेने के लिए तैयार होते हैं. Yes. हाँ? Yes. Look at all the musicians. They are here because they spend many hours in practice. और हम देखते हैं यहाँ पर जो वाद्य बजाने वाले जो यहाँ पर है क्योंकि उन्हें कई सारे घंटे बिताए हैं प्रैक्टिस करने में बार बार. It's not like they took the guitar or the keyboard and it just played it for a few hours and they got it. और ऐसा नहीं कि उन्होंने गिटार या कीबोर्ड को लिया और कुछ घंटों के लिए बजाया और कहा कि अरे सब कुछ हमें आ गया अभी. It's years of dedication. और पूरे वर्षों से वे पूरी निष्ठा के साथ लगाव के साथ लगे रहे हैं वे. Years of practice. और उन्होंने कई सालों साल प्रैक्टिस करते रहे हैं. Amen. Amen. Right. So when we look at the worship, I remember as a young boy, I came to ABC Central and I would sit right at the back of the balcony. और जब मैं एक नव युवक लड़का रहता था उस समय में जब एपीसी कलीसिया में आया मैं पीछे बैठा रहता था वहां पर बालकनी से देखता था. And I would look at this worship team. और वहां पर मैं उस आराधना की टीम को देखता था. Pastor Jay and all these wonderful worship leaders. और पास्टर जे और ये जो अद्भुत आराधना के अगुवे हैं. I think to myself, how are they playing so well? और मैं अपने आप में सोचता था कि वे कैसे इतने अच्छी तरह से बजा पा रहे हैं. Those days we didn't have in-ears, we had all monitors everywhere. और उन दिनों में अलग अलग जो यंत्र जो आज के दिनों में वो नहीं हुआ करते थे. But I remember I used to talk to Pastor Jay and he would say, Paul, you practice. और जो है मुझे याद है जब मैं पास्टर जे से बात करता हूँ वे कहते थे पॉल तू प्रैक्टिस करता रहे. So it takes a lot of dedication. और ज्यादा निष्ठा और लगाव की जरूरत होती है. Daniel lived a life of honor. और दानियल ने ऐसा जीवन जिया जो आदर सम्मान का था. इंटेग्रिटी जो खराई का था. विजडम बुद्धि से भरा. A man of prayer. और वो एक प्रार्थना करने वाला पुरुष भी था. But all of this didn't happen overnight. पर तो ये सब जो बातें हैं रातों रात नहीं हो गया. So let's get into Daniel's life and see how when he consecrated his life, how he was able to make an impact in the place that he was. और आओ हम दानियल के जीवन की ओर देखें कि जब उसने अपने आप को अलग कर लिया परमेश्वर के लिए और उसके बाद में किस तरह से वो प्रभाव कर पाया उस जगह पर जिस स्थान पर उसे रखा गया था. Okay, you ready? अब तैयार हो? Okay, look at the person next to you and say, stay awake. अपने बाजू वाले व्यक्ति की ओर देखकर कहे कि जागा रहे, जागते रहो. All right, let's get into the background of Daniel's life. और हम जो दानियल के जीवन की पृष्ठभूमि की ओर देखें. Daniel was a young man living in as a teen in Jerusalem. और हम दानियल जो था वो अपने किशोर अवस्था में था और यरूशलेम में रहता था. Everything was probably going fine in his life. और उसके जीवन में शायद सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था. But all of a sudden the Babylonian kingdom came and
and you know destroy the place aur achanak jo hai jo babyloni samrajya ki jo sena wahan par aayi aur wahan par us jagah ko tehas nehas kar diye they went into the holy temple they destroyed the temple they took the you know those vessels which were used for the worship of god they took them and to, you know to, and they used that for Nebuchadnezzar to you know to worship the pagan gods aur ve wahan par wo mandir mein ghus gaye aur jo sab jo bartan the wahan par jinka istemal kiya jata tha pavitra karke parmeshwar ki aaradhna mein wo use saath le gaye apne rajya mein aur wahan par jo hai anya devtaon ke samne poojne ke liye uska istemal karne lage so Daniel was you know the Babylonians also took 70 men to Babylon and they were taken to be used in the temple और बाबिलोनियों ने जो है 17 पुरुषों को ले गए अपने साथ में अपने अपने राज्य में और वहां पर उन्होंने उनका इस्तेमाल किया उनके मंदिर में 70 men were taken as captives और उन्हें बंदी बनाकर ले जाया गया इन पुरुषों को one of them was Daniel और उन 17 में से एक था दानियल right Daniel was given the name Belteshazzar और दानियल को नाम दिया गया था बेलशज्जर करके now Daniel lived in a place of captivity और दानियल जो था एक बंदी अवस्था में जीवन जी रहा था You know his friends Shadrach, Meshach, and Abednego. और उसके जो दोस्त जो है शद्रक मेशेक और अबेदनेको. Now living in this place. और इस जगह में रहते हुए. A place that was conformed to all kinds of Babylonian gods and goddesses. और ऐसी जगह थी जहाँ पर जो है बाबिलोनी के सभी देवी देवताओं की जो संस्कृति से भरी हुई थी. Daniel was probably pressurized to follow the customs and traditions of the Babylonians aur the daniel ke upar shayad dabav dala gaya ho ki wo jo babyloni logon ki jo sanskriti taur tareeke hai us anusar jeene ke liye but god blessed daniel lekin parmeshwar ne daniel ko aashishit kiya daniel was you know god blessed him in such a way that he was able to take this kingdom and make it bigger and better और परमेश्वर ने दानियल को इस तरह से आशीषित किया कि वो उस राज्य को ले सका और लेकर इसे बेहतर और बड़ा बना सका दानियल सर्व द किंग इन लॉयल्टी इन इंटेग्रिटी विद विजडम और जो दानियल ने उसने राजा की सेवा की वफादार रूप से खराई के साथ में और बुद्धि के साथ Even though he was probably surrounded with all kinds of temptations इस सब के बावजूद कि वो चारों ओर से लालसाओं से घिरा हुआ था Just like how you and I are living right now और इसी तरह से जैसे आप और मैं इस वक्त जी रहे हैं There's so much of temptations that is around us और हमारे चारों ओर कितनी सारी लालसाएं जो परीक्षा में हमें खींचती है You know as youth it's so easy to fall into temptation और युवा होने के नाते कितना आसान है कि हम परीक्षा में पड़ सकते लालसाओं में Just at the tip of our fingers और हम उंगलियों पर ही गिनती कर सकते हैं It's just there. It's easy access. या हमारी उंगलियों के उपस्थित वहाँ पर मौजूद है हम तुरंत उसमें पढ़ सकते हैं. The same way Daniel was surrounded by all kinds of temptations. उसी तरह से दानियल जो था विभिन्न प्रकार की जो लालसाओं से घिरा हुआ था. But he lived a perfect life. लेकिन a faithful life. लेकिन उसने एक विश्वास योग्य जीवन जिया. So how did Daniel live this life? तो किस तरह से दानियल ने अपना जीवन जिया? How was he able to do this? ये वो कैसे कर पाया इसे? We're going to look at five characteristics. हम उसके पांच ऐसे चरित्र गुण देखने वाले हैं. Five attributes of how David lived. Sorry, Daniel lived. और पांच चरित्र गुण कि किस तरह से दानियल ने अपना जीवन जिया. We're going to try and you know mirror that in our lives as well. और हम उसी को हमारे जीवन में भी समाएंगे और अपनाएंगे. Right. Okay. Before we go ahead, how many of us are working professionals here? You're working. If you don't mind, just raise your hand. कितने लोग यहाँ पर हैं जो बाहर नौकरी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं? How many of us are students? कौन कितने लोग विद्यार्थी हैं यहाँ पर अपना हाथ ऊपर करें? What are the others doing? Nothing. बाकी के लोग क्या कर रहे हैं? कुछ भी नहीं. You're not studying. You're not working. आप पढ़ाई भी नहीं कर रहे हो, काम भी नहीं कर रहे हो. Okay, you're going to learn something then. तो ठीक है, आप आज कुछ सीखने वाले हो. First point, Daniel was committed. पहला मुद्दा जो है दानियल जो था वो वचनबद्ध था एवरीवन से कमिटमेंट सभी लोग का वचनबद्ध था दानियल चैप्टर 1 वर्स 8 इट सेज दानियल रिजोल्व्ड इन हिज हार्ट नॉट टू डिफाइल हिमसेल्फ और दानियल की जो पहले आठवें वचन में कहा गया है कि दानियल ने अपने हृदय में ठान लिया था कि वो अपने आप को वहां की तौर तरीकों से प्रदूषित नहीं करेगा Not to defile himself with the royal food and wine. और वहाँ के जो राजकीय भोजन और दाक मधु से अपने आप को प्रदूषित नहीं करेगा. Now picture this.
अब कल्पना करें इसे. You've got a young Daniel. यहाँ पर जवान नवजवान दानियल है. He's gone to Babylon. वो बाबिलोन आया है. He's there in looking after the king's works, administration. और वहाँ पर राजा की जो बातें व्यवस्थापन के कामों को संभाल रहा है. And the king has made a huge banquet. It's a big party. और राजा ने एक बड़ा दावत दिया, एक बड़ी पार्टी हो रही है वहाँ पर. And the Bible verse says here, Daniel resolved in his heart. और शास्त्र का वचन कहता है कि दानियल ने अपने हृदय में ये ठान लिया. He purposed. Other version says he purposed in his heart. और उसके दूसरे जो इतर भाषांतर में कहा गया कि उसने इस अपना उद्देश्य बना लिया. That means he maintained his convictions. इसका मतलब है कि जिसकी जो मान्यताएं विश्वास थी उसने उसे बनाए रखा. Whether he was in Jerusalem or whether he was in Babylon, that does not change. और चाहे वो यरूशलेम में हो या वो बेबीलोन में आया हो, उसके अंदर का कोई बदलाव नहीं होता. The location does not matter. और जिस स्थान जगह में है उसे कोई मायने नहीं रखता, फर्क नहीं पड़ता. Was committed. दानियल जो था वचनबद्ध था. He said, "O king, you know, I'm just give us the permission that we will eat vegetables for the next 10 days and we'll be stronger than all of the other people." और उसने कहा, ओ राजा, हमें सिर्फ 10 दिन तक के लिए हमें सिर्फ जो है शाकाहारी भोजन खाने की अनुमति दे, जिससे कि बाकी जो वहां पर नौजवान है उनसे कई ज्यादा हम बलवान दिखाई पड़ेंगे. Now, it's not like Daniel's parents were there telling him, you know, you don't do this, don't do that. Nobody was there. और ऐसा नहीं कि दानियल के माता पिता वहां पर थे और उसे कह रहे थे ऐसा ना करना, ऐसा करना. कोई नहीं था. Nobody was there. कोई नहीं था वहां पर. He could have said, okay, I'm just going to take one bite. और वो कह सकता था मैं सिर्फ एक टुकड़ा लेके खाऊंगा. Or I'll just take one sip so that the others don't talk about this. और भी प्याला लेके मैं एक बार थोड़ा सा चख लूंगा जिससे कि दूसरे इसके बारे में बोल नहीं पाएंगे. No. नहीं. He was committed. वो वचनबद्ध था. Said, I resolved in my heart that I will not sin against God. और उसने कहा कि मैंने हृदय में मैंने ठान लिया था कि मैं परमेश्वर के विरोध में पाप नहीं करूंगा. He lived out of his convictions. और उसकी जो मान्यताएं थी उसके हृदय में विश्वास के अनुसार वो अपना जीवन जिया. How do we know this? Many years, you know, in Daniel chapter 6, years have gone by. और हम एक से कैसे जानते हैं कि बहुत सारे वर्ष बीत गए दानियल के छठे अध्याय में. Daniel has now served under, he's serving under the third kingdom. और अब दानियल जो है अब तीसरे राज्य के नीचे काम कर रहा है. Let's read Daniel chapter 6 and verse 10. और दानियल का it's there on the का छठवां अध्याय और पहला वचन देखेंगे हम. Daniel chapter 6 and verse 10. और दानियल का छठवां अध्याय और दसवां वचन. जब दानियल को मालूम हुआ कि उस पुत्र पर हस्ताक्षर पत्र पर हस्ताक्षर किया गया है, तब वह अपने घर में गया. उसकी उपरोटी कोठरी की खिड़कियां यरूशलेम की ओर खुली रहती थी और अपनी रीति के अनुसार जैसा वह दिन में 3 बार अपने परमेश्वर के सामने घुटने टेक कर प्रार्थना और धन्यवाद करता था, वैसा ही तब भी करता रहा. Right? So we all know this story. तो हम सब कहानी को जानते हैं. The others tried to frame Daniel and said, if you don't worship this God, we'll put you in the lion's den. और इतर लोग जो है कुछ बातें उसके ऊपर कुछ इल्जाम लगाने की कोशिश की कि यदि तुमने ये नहीं किया फंसाने के लिए तो मैं वे आपको सिंह के गुफे में डाल देंगे. But what does Daniel do? तो दानियल क्या करता है? Daniel 6:10, he goes into his room. दानियल 6:10 में वो अपने कमरे में जाता है. He opens the window. खिड़की को खोलता है. He looks towards Jerusalem. यरूशलम की ओर देखता है. And as usual. और हरदम के जैसे. Everyone say as usual. जैसा पहले वो किया करता था. What he's been doing for years. जो सालों से करता रहा था. He didn't go and say, okay, I'm going to start 5 days of fasting and prayer. उसने ये नहीं कहा कि चलो मुझे जाकर 5 दिन का उपवास पर प्रार्थना करना पड़ेगा. There's no account of him crying and weeping before God. Nothing. और यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया गया शास्त्र में कि वो परमेश्वर के सामने रो रहा था, आंसू बहा रहा था. His life is at stake. कुछ भी नहीं, उसका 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 जान जोखिम में है. He says as usual. और जैसे वो किया करता था हरदम के जैसे. Now these lions are not the ones we see in the children's Bibles. Three lions laughing at each other. और ये जो सिंह हैं यहाँ पर दिए गए शास्त्र में वो जो बच्चों के बाइबल में दिए गए तस्वीरों के समान नहीं है कि तीनों सिंह देखकर हंस रहे एक दूसरे को. Three lions laughing, one you know Daniel sleeping on one of the lions. और जो तीन सिंह जो हंस रहे हैं और उनमें से एक सिंह के ऊपर दानियल लेट कर लेटा हुआ है. That's for the kids. ये बच्चों के लिए है वो. But history says that it was, you know, the Babylonians were so powerful because they were probably hundreds of lions in that den.
और इतिहास कहता है कि उन दिनों में शायद बाबिलोनी जो है वह बहुत ही ताकतवान थे और इसलिए उनके पास में सैकड़ों ऐसे सिंह थे जो गुफे में रखे हुए थे। One of the reasons why they were so successful is because they would send those lions to attack the enemies and they had a way to bring them back as well. और एक कारण जिसके लिए वो इतने सफलतापूर्वक उनका साम्राज्य बढ़ा इसलिए था कि वे जो है इन सियों को अपने दुश्मनों के ऊपर छोड़ देते थे और उनके पास तरीका था उन्हें फिर से बुलवाने के लिए। So these lions are trained to kill. और ये जो सियां हैं इन्हें प्रशिक्षण दिया गया जाकर मार डालने के लिए। What does Daniel do? Daniel क्या करता है? As usual. जैसे वो किया करता था। He was committed. To God. वो परमेश्वर के प्रति वचनबद्ध था। His commitment was to give his best wherever he is. और उसका उसकी वचनबद्धता ये थी कि जहां कहीं भी हो वो परमेश्वर के लिए अपना बेहतरीन दे। Everywhere that Daniel was placed, जहां कहीं भी हर जगह पे दानियल को रखा गया था, and whatever Daniel did, he was committed to it. और जो भी कुछ वो कर रहा था दानियल वो उसके प्रति वचनबद्धता से करता था। And because of that, God blessed him and God raised him up to be a great leader there. और इस कारण परमेश्वर ने उसे आशीषित किया और वहां पर उस जगह पर एक महान अगुवे के रूप में खड़ा किया। He was true to his call, he was true to his work, he was true to what God asked him to do. और उसकी बुलावे के प्रति वो निष्ठावान रहा, उसके कार्य के प्रति भी निष्ठावान रहा और परमेश्वर ने जो करने के लिए उसे बुलाया था उसके प्रति भी वो निष्ठावान रहा। So God is calling each one of us as well. तो परमेश्वर आप में से हर एक को भी बुला रहा है। Commitment. वचनबद्धता। Now commitment can it starts small. और कभी कभी वचनबद्धता की शुरुआत जो है छोटे से होती है, छोटे से होती है। Be committed in small things. और थोड़ी छोटी छोटी बातों में वचनबद्ध रहा वो। Be faithful in small things. छोटी छोटी बातों में विश्वास योग्य रहो। Pastor was sharing, you know, it's just a seed in the hand. और जैसे पास्टर हमारे बीच बांट रहे थे कि एक बीज की तरह जो हमारे हाथों में है। But one day it's going to become a big tree. लेकिन एक दिन वो बढ़कर बड़ा पेड़ बनने वाला है। So as young people, it is very important that we be committed to the small things that God has given us. और तो नवजवान होने के नाते हमने उन छोटी-छोटी चीजों में जो वचनबद्ध रहना उनके प्रति जिन्हें परमेश्वर ने हमारे पास दिया है। And God begins to bless us. और फिर परमेश्वर हमें आशीषित करने लगता है। The problem is, nowadays it is, everything is instant. और समस्या ये कि आज के दिनों में सब कुछ तुरंत चुटकियों में हो जाता है। इंस्टेंट कॉफी, इंस्टेंट फोन, इंस्टाग्राम, ऑल ऑफ दैट व्हिच इज गुड। इंस्टेंट कॉफी हो गया, इंस्टेंट तुरंत आप फोन में सब कुछ मिल जाता है, आपको जो चाहिए वो संदेश वगैरह। एवरीथिंग इज जस्ट अवेलेबल राइट नाउ। सब कुछ हमारे लिए उपलब्ध है इस वक्त। कमिटमेंट समटाइम्स इन्वॉल्व्स अस टू वेट। और वचनबद्ध रहने में इंतजार करना भी शामिल होता है कभी कभी। इवन एज यू आर वेटिंग You keep working. और जब आप इंतजार भी कर रहे होते हो उस अवस्था में आप काम भी कर रहे होते हो। Let's go to the second point. दूसरे मुद्दे की ओर देखें। The second point is Daniel was competent. और दूसरी बात जो थी उसमें दानियल जो था उसमें क्षमता थी काम करने की। What does the word competent mean? ये जो अंग्रेजी में competent शब्द इसका अर्थ क्या है? Competent is to have the skills or to develop the skills to contribute. और ये जो क्षमता है कि आपके अंदर वो कौशल्य है या आप उस कौशल्य को बढ़ा रहे हैं, उसको विकसित कर रहे हैं अपना काम करने के लिए। Look at Daniel. He was probably, 17, 18 years old. He's gone to Babylon. और हम देखते दानियल की ओर देखे शायद आप 17, 18 वर्ष का था, वो अकेले गया था वो बाबिलोन में। Now he's not done a course on how to do administration. और उसने जो किस तरह से व्यवस्थापन करना या प्रशासन करने के लिए कोई कोर्स नहीं किया था। He's not done a course, how to raise up leaders, how to make decisions. He doesn't know anything. और उसने कोई कोर्स नहीं किया है कि अगुओं को कैसे उभारना चाहिए और किस तरह से ले ले जो हिसाब किताब लिखना है, ये सब उसने नहीं सीखा है। But over time, God gave him the wisdom where he was able to build his skills and contribute to the place where he was in. और जैसे समय आगे बढ़ता गया परमेश्वर ने उसे वो क्षमता दी जिससे कि वो अपने कौशल को बढ़ा सके, हुनर को बढ़ा सके और वो काम कर सके जो उसकी उसे दिया गया था। Now it's good to be faithful. It's very important to be committed. और अच्छी बात है कि हम विश्वास योग्य बने रहे, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है कि हम वचनबद्ध भी बने रहे। But it's also important to build our competency. और लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है कि हमारे कौशल्य को भी हमने बढ़ाना है। What are the areas Daniel was competent in? कौन से क्षेत्रों में जो दानियल के जीवन में वो उसका कौशल्य में निपुण था? He was excellent in everything that he did. और जो भी कुछ काम वो किया करता था उसमें वो बहुत ही बेहतरीन था।
where his own colleague said, we can't find anything wrong with this guy. और जबकि उसके साथ में सहकर्मी काम करने वाले उन्होंने कहा कि इस व्यक्ति के साथ उसमें कोई हम गलती नहीं देख सकते हैं. His work looks perfect. उसका काम सब कुछ अचूक है. We can't find anything wrong in his work. और उसके काम में कुछ गलती ढूंढ नहीं सकते. But we can only trap him. Through God. और हम उसे सिर्फ फंसा सकते हैं परमेश्वर की बातों को लेकर. Daniel did not just do his job, but he also understood why he was doing his job and what it meant to the place that he was in. और Daniel ने सिर्फ काम इसलिए नहीं किया क्योंकि उसे करना था, परंतु इसलिए उसने समझ लिया था कि वो क्यों काम कर रहा है और इस जगह पर रखा गया उसे, उसके काम की क्या मायने है उसके लिए. You know, as young people, sometimes we put a box. We put ourselves in a box. और कभी-कभी हम नौजवान होने के नाते हम जो अपने आप को हम एक बक्से में डाल देते हैं. And then we put God in a box. और फिर हम परमेश्वर को भी एक बक्से में डाल देते हैं. Okay, God, these are the things I can do. These are the things I cannot do. Okay, परमेश्वर ये बातें मैं कर सकता हूँ और ये बातें मैं नहीं कर सकता हूँ. God, this is something that I cannot do. प्रभु ये कुछ ऐसी चीजें मैं नहीं कर सकता हूँ इसे. Right? I just want to share this. This is an allegory. It's a story. और मैं आपसे एक कहानी बताना चाहूंगा. Right? It's just to bring out a point. और सिर्फ इससे एक एक मुद्दा निकालने के लिए. Right? So, I've used this example before, but I thought I'll just use it just to bring home the point. There was an eagle on a tree. और एक ऐसा चील था जो पेड़ पर था. And this eagle had laid eggs on a nest on the tree. और चील ने अपने जो घंटे में जो है अंडे दिए हुए थे उस पेड़ पर. And down the tree there was a chicken farm. और नीचे जो पेड़ के नीचे जो जो है मुर्गियों का भी देख रखरखाव का जगह था. One day there was a fierce wind. और एक दिन बहुत ही जोरों से हवा आई. And one of those eggs of the eagle fell into the chicken farm. और जो पेड़ पर से जो जो चील के घंटे में से एक अंडा जो है उन मुर्गियों के इस क्षेत्र में गिर गया. Now don't ask me why it didn't break. It's a story. तो आप मुझसे ये ना पूछे गिरने के बाद में वो अंडा टूटा क्यों नहीं, ये काल्पनिक कहानी है. Okay, the story is going to get wilder after some time. So. कुछ समय के बाद में बहुत ही धमाकेदार होने वाला है. Right. So, the egg falls into the chicken farm. और वो जो अंडा जो है उन मुर्गियों की रहने की जगह में गिर गया. Eventually, the egg breaks and the eaglet is born. और आगे कहानी में आगे देखते हैं कि जो अंडे में से जो है वो चील बाहर निकला. Now this eaglet is walking around with the chicks. और जो नन्ना सा जो चील है उन मुर्गी के बच्चों के बीच में घूम रहा है. So whatever the chicks are doing, the eaglet also is doing. और मुर्गी के बच्चे जो भी कर रहे हैं ये चील का बच्चा भी वही कर रहा है देखकर. The chicks are eating all the grains from the ground. और जो मुर्गी के बच्चे जमीन से सब अनाज खा रहे हैं. And everyone are making fun of the chicks. They talk also. और इस वक्त ये जो मुर्गी के बच्चे एक दूसरे का मजाक उड़ाते बात भी करते हैं कहानी में. Hey, why are you this color? वो कह रहे अरे तू ऐसे रंग का क्यों है. Why are you so different from all of us? हम सब बच्चों के बीच में तू क्यों इतना अलग दिखता है. The eaglet is wondering. Hey, no, I'm just like you. और जो चील का बच्चा कह रहा है और नहीं मैं भी आप जैसा आप में से एक हूँ. But they made fun of this eaglet. लेकिन वो चील के बच्चे का मजाक उड़ाते हैं. And one day another eagle was flying up on the sky and he just came on the tree and was resting there. और एक दिन ऐसा हुआ कि एक चील जो आसमान से उड़ता हुआ वहीं से गुजरा और उस डाली पर जाकर बैठकर आराम कर रहा था. And the eagle is looking down and saying, "What is this eaglet doing with the chicks?" और ये जो ऊपर से चील नीचे देख रहा है कि चील का बच्चा मुर्गी के बच्चों में कर क्या रहा है. So the eagle goes to the eaglet and starts saying, "Hey, you are an eagle. You're not a chick. You're not supposed to be here." और वो चील नीचे जाकर उस चील के बच्चे से जाकर कहता है, अरे तू चील का बच्चा है, तू यहाँ पर क्या कर रहा है, तूने यहाँ पर नहीं होना चाहिए. But the eaglet says, "I was born here." और जो ईगल जो चील का बच्चा कहता है मेरा जन्म ही यहाँ हुआ. These are my brothers and sisters. यही मेरे भाई बहन है. The eagle says, "No." और वो चील कहता है ना. You are an eagle. You are meant to fly above the clouds. और तुम चील हो और तुम बनाए गए हो कि तुम बादलों के ऊपर जाकर उड़ सको. Okay, to make the long story short, but eventually the eagle decides and he gets to know that he's not a chicken, he's an eagle. और कहानी को अगर मैं छोटा कर दूं तो यह है कि अंत में जो चील के बच्चे को पूरी तरह से एहसास हो जाता है कि वो मुर्गी का बच्चा नहीं है, sometimes, उसे चील बनने के लिए बनाया गया है. Sometimes we say, "Hey, no, I'm a chicken." No, you're not a chicken. और कभी कभी आप कहते हैं मैं उस मुर्गी के बच्चे की समान हूँ. Right? I feel like that, but no. God has called you to be an eagle. मुझे ऐसा लग रहा है, लेकिन ना परमेश्वर ने आपको चील बनने के लिए बुलाया है. You may be surrounded by chickens. आपके चारों ओर मुर्गी के बच्चे हो सकते हैं. But the Bible says that those who wait upon the Lord. और शास्त्र कहता है जो लोग परमेश्वर की बाट जोते हैं. He
He will renew their strength like that of the eagle. और वे अपने बल को नया कर देंगे और उकाब की तरह उड़ेंगे. Daniel grew in his competencies. और Daniel जो है इस कौशल इन बातों में वो बढ़ने लगा. Right. So under three kings, he continued to be the governor. और तीन राजा के राज्यों के नीचे वो जो एक शासक के रूप में काम करता रहा. The third point. तीसरा मुद्दा. Daniel was courageous. Daniel जो था वो साहसी था. He was bold. वो निडर था. He had the heart to serve. उसके पास ऐसा हृदय था वो जो सेवा करने वाला था. Proverbs chapter 3 and verse 6. नीति वचन का तीसरा अध्याय और छठवां वचन. It says in all your ways acknowledge him. और तुम्हारे सभी मार्गों में तुम उसे स्वीकार करो. And he will direct your paths. और वो तुम्हारे राह में दिशा देगा. You know, it takes a lot of courage to serve people. और लोगों की सेवा करने के लिए बहुत ज्यादा साहस की जरूरत होती है. It's very easy to stand and tell people what to do. और बहुत ही आसान होता है खड़े रहकर लोगों को सिर्फ बोलना क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उन्होंने. Yes, but in leadership there are times we have to tell people what to do. और अगुवाई में ऐसे भी समय होते हैं जहां पर हमें लोगों से बोलना पड़ता है कि क्या करना है उन्होंने. But it also takes a lot of courage to serve people. लेकिन सेवा लोगों की सेवा करने के लिए बहुत ज्यादा साहसी होने की जरूरत पड़ती है. Look at Daniel. Daniel की ओर देखें. You know, he could have thought of his past. और वो अपने बीते हुए कल के बारे में वो सोच सकता था. I was a happy boy just living in Jerusalem. और मैं तो खुश लड़का था वहां पर यरूशलेम में रह रहा था. Now these Babylonians have come, they've taken me and now I'm here in this place. और वो जो बैबिलोनी के जो लोग हैं वहां उन्होंने मुझे उठा कर ले आया और मैं यहां इस जगह पर हूं. Daniel had the right to be upset and angry with God. और दानियल के लिए पूरा उसके लिए पूरी छूट थी कि परमेश्वर से नाराज हो सकता था. उसके पास कारण थे और क्रोध गुस्सा हो सकता था परमेश्वर पर. He had all the reasons to give excuses not to do what he has to do. और उसके पास सभी कारण थे जिससे कि वो बहाना बना सकता था वो बातों उन बातों को नहीं करने के लिए जो उसे करने के लिए कहा गया था. Yes or no? हाँ या ना? Yes, because he's gone to another nation. He's there by force. हाँ, क्योंकि उसे एक अलग राष्ट्र में ले जाया गया और जबरदस्ती उसे ले जाया गया वहां पर. But Daniel put all those issues aside. लेकिन दानियल ने इन सभी बातों को एक छोर में रख दिया. He said, okay, whatever has happened has happened. और उसने कहा चलो जो कुछ हुआ सो हो गया. So now this is the season where God has put me into. और तो ये ऐसा मौसम है जिसमें परमेश्वर ने मुझे डाला है. Jerusalem season is over. और यरूशलेम का मौसम तो गुजर गया. Now I'm in Babylon. अब मैं बाबिलोन में हूँ. And God has placed me here. और परमेश्वर ने मुझे यहाँ पर रखा है. So there is a reason that I'm here. तो यहाँ पर मुझे रखने के लिए कोई कारण है. So whatever I do, let me do it in boldness, in courage, in integrity and honor. और तो जो भी कुछ मैं करूँगा मैं उसे निडरता से साहसी रूप से और मैं खराई के साथ मैं आदर के साथ करूँगा. Daniel let go of all of that. और दानियल ने बीती बातों को जो हुआ था उसे छोड़ दिया. Now think of it. Do you think it would have come to his mind, hey, I wish I was just back home? और क्या आप सोच सकते हैं कि उसके मन में ये बात आई होगी कि काश मैं अपने घर में होता? He would have thought of it, definitely. जरूर उसके बारे में उसने सोचा होगा. But he knew that God has put him there for a reason. लेकिन वो जानता था कि परमेश्वर ने उसे वहां पर रखा था उस देश में एक कारण के लिए. Right? And look at this example in Daniel chapter 5. हम दानियल के पांचवें अध्याय में इस उदाहरण को देखते हैं. I'll just sum up the entire chapter for you. In Daniel chapter 5, the king Belshazzar has this big banquet party. और हम देखते हैं दानियल के पांचवें अध्याय में जो राजा है उसने एक बड़ी बड़ा दावत रखा दावत दिया. Right? And the king is now had a couple of drinks. और ये जो राजा है उसने एक दो प्याला उतार लिए हैं शराब के. So he doesn't know what he's saying and what he's doing. और उसे पता नहीं कि क्या बोल रहा है वो क्या कर रहा है. So he says, go and bring those vessels that we use, the Jews used to, to worship God, bring those vessels here. और वो कहता है कि उन बर्तनों और प्यालों को ले आओ जाकर जिसका इस्तेमाल यहूदी किया करते थे उनके परमेश्वर की आराधना करने. So they bring it and he drinks from those holy vessels. और वो उन पवित्र प्यालों में से वो शराब पीने लगता है. And then what happens? The scriptures say that a hand with a finger came. और फिर क्या हुआ? वचन कहता है कि एक हाथ वहाँ से प्रकट हुआ और उंगली के साथ में. And the hand wrote, "Mene, mene, tekel, pharsin." और वहाँ पर हाथ में लिखा, "Mene, mene, tekel, pharsin." What does it mean? It means
So nobody could interpret it. They called for Daniel. और इसका अर्थ क्या है कोई इसे समझा नहीं पाया तो उन्होंने दानियल को बुलाया. Now Daniel was able to interpret it and he was bold enough to interpret it the right way. और दानियल जो था उसका अर्थ बता पाया और वो उसमें इतना साहस था कि जो बातें वो थी स्पष्ट रूप से वो जैसे था वैसे ही बयान उसने किया. So the king says, Daniel, you tell me, what does this mean? You know, I was going to drink and this hand came and wrote this. और दानियल से राजा ने कहा कि तुझे पता है क्या इसका अर्थ? मैंने तो सिर्फ इस प्याले को लिया और मैं पीने वाला था और ये हाथ निकला और वो लिखने लगा. Daniel was a bold, courageous man. और दानियल जो था वो निडर और साहसी पुरुष था. He said to the king, उसने राजा से कहा, This is what it means. इसका अर्थ ये है, God has measured you and found you wanting. कि परमेश्वर ने तुझे नापा और देखा कि तुझ में बहुत कमी है. That means you are useless. कि तू बेकार है. You're wanting on the scale you have been wanting. और तुम्हारी तुम एक उचित रूप में एक ढंग से होना चाहिए था लेकिन तुम में बहुत कमियां हैं. Your kingdom is going to be divided. तुम्हारा राज्य जो है उसमें बंटवारा होने वाला है. Into two. दो भागों में. Right. Now, imagine standing in front of the king and saying that. और कल्पना करे राजा के सामने वो खड़ा रहकर वो बोल रहा है राजा से. Daniel could have made up some story. और दानियल तो कोई अच्छी कहानी बना सकता था. Oh, this is nothing. You go back to sleep. कि राजा ये कुछ नहीं है, आप जाओ सो जाओ फिर से. Or he could have just said something. या कुछ और कह सकता था. But he didn't do that. लेकिन उसने ऐसा नहीं किया. He was courageous enough to say, "This is what it means. Even if my life is at stake, even if..." You know, by this time Daniel is already old. He's seen God's hand upon his life. और वो साहसी था बताने के लिए कि इसका अर्थ यह है और क्योंकि वो निडर था और अब तक कि वो समझ गया था कि परमेश्वर का हाथ उसके जीवन पर और परमेश्वर के लिए जीता रहा है. Courage without compromise brings success. बिना समझौते के साहसी रहने से सफलता आती है. Say that again. Courage without compromise bring success. फिर से बोले हम बिना समझौता किए हुए साहसी बने रहने से सफलता आती है. Daniel was courageous. दानियल साहसी था. And he did not compromise. और उसने किसी बात में समझौता नहीं किया. Right. Look at when we look at the New Testament. और जब हम नए नियम में देखते हैं. You know we must understand that you know each one of us go through our sets of failures and we all make mistakes in life. और हम सबने समझना चाहिए कि हम हमारे जीवन में हम अलग अलग दौर से गुजरते जाओ पर हम नाकाम होते हैं, हम असफलताओं का सामना करते हैं. How many of us have never failed in everything has been successful in life? हमें से कितने लोग हैं जिनके जीवन में आपने कभी असफल नहीं हुए? Anybody here? सब कुछ सफलता ही आप सफल ठीक होता रहा है, कोई है ऐसा? Because all of us go through seasons where we fall. क्योंकि हम सभी जो है अलग अलग मौसमों से गुजरते जहाँ पर हम गिरते हैं. But God is a God who restores us back. लेकिन हमारा परमेश्वर ऐसा परमेश्वर है वो फिर से हमें उठ खड़ा करता है, पुनर्स्थापित करता है. Amen. Amen. Look at this example. Jesus, he died on the cross. इस उदाहरण की ओर देखिए, हम यीशु ने वो क्रूस पर मरा. 3.5 years his disciples were with him. 3.5 साल तक के लिए उसके शिष्य उसके साथ में रहे. 3.5 years. 3.5 साल तक के लिए. Kept telling them, hey, one day I'm going to go. I'm not going to be here. और यीशु उनसे बोलता रहा कि मैं एक दिन यहाँ से चले जाने वाला हूँ. मैं यहाँ पर नहीं रहूँगा हरदम के लिए. And when he was dying on the cross, who was there in front of? Out of the 12, only one of them was there. और जब वो क्रूस पर मर रहा था, वहाँ पर कौन मौजूद था? उनमें से 12 में से सिर्फ एक ही मौजूद था. But Jesus resurrected from the dead, and he reinstates Peter. और वो यीशु जो है मरे में से जिंदा उठता और फिर बाद में वो पतरस को पुनर्स्थापित करता है. What does he say to Peter? वो पतरस से क्या कहता है? Where were you when I was dying? मैं जब क्रूस पर मर रहा था तू कहाँ था? Did he say that? क्या ऐसा कहा उसने? Where were you when I was going through all that pain? जब मैं उस दर्द भरे दौर से गुजर रहा था तब तुम कहाँ थे? The least you could do is come and stand in front. कम से कम तुम इतना तो करते कि खड़े तो रहते आकर. But Jesus didn't do that. ना यीशु ने ऐसा नहीं कहा. He said, "Look after the church." उसने कहा कलीसिया की देखभाल कर. You know, when we are willing to rise up again. और जब हम असफल होते, नाकामी का सामना करते और तब हम उठ खड़े होने के लिए तैयार रहते हैं. We God gives us the strength. God gives us the courage. तब परमेश्वर हमें बल देता है, वो साहस देता है. You know, when we look at church history and
the wonderful things, especially you know these missionaries coming into India. और जब हम जो कलीसिया के इतिहास में देखते हैं और जो भारत में जो मिशनरियों का आना उन सब बातों को देखते हैं. William Carey, Ira Scudder. और विलियम कैरी जैसे और आइडा स्कडर जैसे the sacrifices that they went through. और जिन बलिदानों को देते हुए वे अपने जीवन में गुजरे हैं. The courage it takes to hold to a vision. एक दर्शन को पकड़े रहने के लिए जो साहस की जरूरत है. It only comes from God. वो परमेश्वर की ओर से ही आता है. Fourthly, चौथी बात, compassion, करुणा. Daniel was compassionate. और दानियल जो था वो करुणा में व्यक्ति था. Right, everyone with me? सब लोग मेरे साथ हैं? Yes? Okay. Compassion. When Daniel was serving in the kingdom, और जब दानियल राज्य में सेवा कर रहा था, he served in compassion. वो करुणा में हृदय रख के सेवा कर रहा था. He never looked at the king and said, "Ah, this serves you right." और उसने राजा की ओर देखकर ये नहीं बोला, हाँ, तुम्हारे साथ ठीक हो रहा है. It's good that this wrong thing happens to you. अच्छा है कि तुम्हारे साथ ये गलत हो रहा है. It doesn't account where Daniel is saying, okay, the people who accused him, it's good that you are ended up in the lines, and we don't see that. और कभी दानियल ऐसा बोलते हुए नहीं दिखाई पड़ता कि हाँ अच्छा है कि तुम मेरे विरुद्ध में बुरा करने वाले थे और तुम ही अब सीएम के गुफे में डाल दिए गए हो. ना ऐसा नहीं दिखाई पड़ता. Daniel walked in compassion. और दानियल जो था करुणामय हृदय लेकर चलता. Proverbs chapter 3:3 says, "Let not mercy and truth forsake thee; bind them around your neck." और नीति वचन का तीसरा अध्याय तीसरा वचन कहता है कि दया और सत्य तुमसे दूर न चले जाए, इन्हें अपने गले में बांधे रखें. Write them on the table of your heart. अपने हृदय के मेज पर उसे लिखकर रख लें. You know, when we talk about compassion, it requires us to share the truth in love. और जब हम बात करते करुणामय हृदय के बारे में तो इसमें ये बात आती कि हम सत्य को बताते हैं प्रेम में रहकर. We feel the pain of others. हम इतर लोगों के जो दर्द को हम महसूस करते हैं. So each one of us remember that in whatever we are doing. और हम में से हर एक याद रखे कि जो भी कुछ काम हम कर रहे हैं. We need to walk in love. हमने प्रेम में रहकर चलना है. The Apostle Paul writes it so powerfully. और प्रेरित पौलुस इतने सामर्थ्यशाली रूप से इसे लिखता है. 1 Corinthians 13, he gives this long, you know, in chapter 12, he gives this long list. और पहले कुरिन्थियों का जब 13वां अध्याय उसमें देखते हैं कि लंबी सूची वो देता है. Right, of the gifts of the Spirit and all of these things. और बाद में अलग-अलग जो वरदान है आत्मा के बारे में कहता है. You know, it's wonderful to prophesy word of knowledge and you know, when we begin to flow in the gifts of the Spirit, it is a wonderful, wonderful feeling because God is speaking to us. और बहुत ही बढ़िया अनुभव होता है जब हम ज्ञान के शब्द लेकर आते हैं, भविष्यवाणियां लाते हैं, आत्मा के वरदानों में काम कर रहे हैं, और बहुत ही बढ़िया होता है क्योंकि परमेश्वर हमसे बात कर रहा होता है. Right? Look at the church in Corinth. They were already flowing in all the gifts of the Spirit. और कुरिन्थ की जो कलीसिया है, हम देखते हो पहले से ही जो आत्मा के वरदानों में काम कर रहे थे. But there was a problem in the church. लेकिन कलीसिया में एक समस्या थी. What is the problem? समस्या क्या थी? They're flowing in the gifts, but there's no love. वे वरदानों में तो काम कर रहे हैं लेकिन उनके अंदर प्रेम नहीं है. So Paul writes in 1 Corinthians 13:1. और इसलिए पौलुस लिखता है पहले कुरिन्थियों के 13वां अध्याय पहले वचन में. If you speak in tongues of men and angels. और यदि आप मानव और स्वर्गदूतों के भाषाओं में भाषा बोलोगे. But if you do not have love, और आपके हृदय में प्रेम न हो. It's just a sound that we are making. तो सिर्फ हम एक झंझनाती हुई झांझ की तरह आवाज कर रहे हैं. And it's very important for us as young people to recognize this. और बहुत ही महत्वपूर्ण है हम नौजवानों के लिए कि आप इसे पहचाने. Right, God will use us. परमेश्वर हमारा इस्तेमाल करेगा. His Holy Spirit will work in us. उसका पवित्र आत्मा हमारे भीतर काम करेगा. We'll get opportunities to lead worship, to preach, to teach. All of that is wonderful, the work of the ministry. और हमें मौके दिए जाएंगे आराधना की अगुवाई करने, प्रचार करने के लिए, शिक्षण देने के लिए. ये सभी पवित्र आत्मा की सेवकाई है. But remember, we need to undergird all of this in love. और लेकिन याद रखें इन सभी बातों को मिलाकर हमने प्रेम में रखकर करना है. That's what Daniel did. और दानियल ने भी यही किया. And people saw it. और लोगों ने इसे देखा. People recognized. लोगों ने इस बात को पहचाना. Last point. और अंतिम मुद्दा. Creativity. सृष्टात्मकता. Right? The ability to be creative. और सृष्टात्मक रूप से नई रीति से सोचना. Daniel was creative. और दानियल जो था वो सृष्टात्मक था. If you look at God, God by nature is a creative God. और यदि परमेश्वर की ओर देखिए उसका स्वरूप ये है कि वो सृजनार्य और रचाने वाला परमेश्वर सृष्टात्मक है. His miracles,
उसके चमत्कार प्लान्स उसकी योजनाएं हिज पर्पसेस उसके उद्देश्य द वे ही गोस थ्रू बाय डूइंग थिंग्स और जिस तरह से वो अपने अपने कार्यों को करने में निकलता है करते हुए व्हेन यू लुक एट द अर्थली मिनिस्ट्री ऑफ आवर लॉर्ड जीसस हमारे प्रभु यीशु मसीह की पृथ्वी की जब सेवकाई को हम देखते हैं ही वाज वेरी क्रिएटिव बड़ी सृष्टात्मक रूप से करता प्रभु एंड गॉड गिव्स व्हेन ही क्रिएटेड अस टू बी क्रिएटिव और जब परमेश्वर ने हमारी सृष्टि की उसने हमें इस तरह से सुरजा कि हम भी सृष्टात्मक रूप से काम कर सके He can give us ideas. वो हमें विचार सोच दे सकता He can give us plans. वो हमें योजनाएं दे सकता है He can give us thoughts on what to do. और हमें सोच दे सकता है विचार दे सकता है कि हमने क्या करना है उसके बारे में Right? Like Pastor was sharing. और जैसे पास्टर कह रहे थे What we may take 10 years to do. जिसे करने के लिए 10 साल लगता हो With a creative idea, God can get it done. Through us by 1 year. और एक सृष्टात्मक सोच के द्वारा परमेश्वर हमारे द्वारा एक साल में कर सकता है. Look at Daniel. He was creative enough to embrace this new leadership. और हम देखते हैं दानियल की और देखिए कि वो सृष्टात्मक था कि वो इस नई अगुवाई की जो इस भूमिका को लेकर काम करने के लिए तैयार था. He was creative enough to find answers to the problems that were happening in the administration. और उसकी जो व्यवस्था में जो व्यवस्थापन में अलग अलग जो चीजें जो समस्याएं थी उसका हल निकालने के लिए वो सृष्टात्मक रूप से सोच रहा था काम कर रहा था. He was creative enough to take on new responsibilities that came to him. और उसके सामने जो भी जिम्मेदारियां उसके पास आई उसे वो सृष्टात्मक रूप से अपनाने के लिए तैयार था. Even though he didn't seek promotion, और उसने तरक्की की मांग नहीं की थी But God gave him the promotion because of his creativity. और सबके बाद लेकिन परमेश्वर ने उसकी सृष्टात्मक रूप से काम करने की वजह से उसे तरक्की दी. I just want to give this example. What happened in early years of my life. और एक उदाहरण देना चाहता हूँ कि मेरे जीवन की शुरुआती वर्षों में क्या हुआ. I was working in the corporate sector. और मैं corporate sector में काम कर रहा था. So I became a believer. मैं विश्वासी बन गया. But I remember going to, I would go to office and say, God. और मुझे याद है जब मैं अपने दफ्तर में जाता और कहता परमेश्वर. I had a good job. I was in. मेरी अच्छी नौकरी थी. I was in learning and development. You know, new batches would come. We trained them on speech and all of these things, English training and all of that. So it was a good job. और विकास के बारे में मैं सिखा रहा था. वहाँ पर प्रशिक्षण दे रहा था. अलग अलग बैच में लोग आते थे. उन्हें कैसे बात करना है, किस तरह से सोचना है, सब बातें हम सिखा रहे थे. अच्छी नौकरी थी. But somewhere my heart is saying, God, I want to do ministry. और कब कब मैं प्रभु से कहता परमेश्वर मैं सेवकाई करना चाहता हूँ. So every day I would go to office and be sad. और मैं हर दिन जो ऑफिस में जाता और दफ्तर में जाकर दुखी हो जाता. God, what about ministry? परमेश्वर सेवकाई के बारे में क्या? And every day I would, go to office grumbling. और हर दिन मैं दफ्तर में जाता था कुड़कुड़ाते हुए. My friends would say, "Hey, you got the easy job and just finish your work and go home." और मेरे दोस्त कहते थे कि अरे तुझे तो बड़ी आसान नौकरी मिली है, सिर्फ अपना काम करो और घर जा. But I remember one day God just gave me an idea. और मुझे याद है एक दिन परमेश्वर ने मुझे एक सोच दिया. What are you grumbling about? किस बात के बारे में तो कुड़कुड़ा रहा है? You have about 3,000 people in that building that you can start ministering to. कि तुम्हारे उस इमारत में लगभग 3,000 लोग हैं जिनकी आप सेवकाई कर सकते हो. You see, in my mind, ministry was pulpit and sermon notes. और मेरे मन में जो है सेवकाई का मतलब था ये मंच है ऐसा शास्त्र का और प्रचार के लिए वहां पर दिए गए कुछ नोट्स हैं. And people would clap and say hallelujah. और लोग सामने सुनकर बोलेंगे हालेलुया. That was in my mind. मेरे मन में सेवकाई ये थी. Right. But God said, "You do something with your people. You have 3,000 people in your place." लेकिन परमेश्वर ने कहा कि तुम जिन लोगों के बीच में हो 3,000 लोग हैं उनके लिए कुछ करो. So I asked one of my friends and I said, "Hey, why don't we, the cabs would reach the office at 5:30 in the morning." और जो हमारे दफ्तर के पास में सुबह 5:30 बजे जो टैक्सी पहुंचती थी. And 6 a.m. is when you log in. और सुबह 6 बजे का समय होता है जब आप लॉग इन करते हो. So God gave me this idea. Okay, 5:30. So what are they doing from 5:30 to 6? They can't eat breakfast so early. और परमेश्वर ने मुझे सोच दिया कि 5:30 से 6 बजे तक में वे लोग क्या कर रहे हैं क्योंकि इतनी सुबह सुबह नाश्ता भी नहीं खा सकते. I'm sure all of them are sleepy and upset. और जरूर वो ज्यादा सबके सब जो है वो आधे नींद में है और नाराज भी है उठकर. So let's make them happy. तो चलो उन्हें खुश करें जाकर. So I told my friend, you come with me. He was a believer. So I told him, you come with me. I'm going to sing 2 songs. और मैंने मेरे दोस्त से कहा कि तू मेरे साथ में चला. वो भी विश्वासी था. मैंने कहा कि मैं 2 गीत गाऊंगा. And then I'll preach to you. और मैं तुम्हारे सामने मैं प्रचार करूंगा. But I'll preach because all the people will get on from the cabs and they'll walk to the office. और मैं आपके लिए प्रचार करूंगा क्योंकि सभी लोग जो है वो अपने टैक्सी से उतर कर दफ्तर की ओर जाएंगे.
So we'll choose a place where everyone can see us. और हम ऐसी जगह को ढूंढेंगे जहाँ पर सब लोग जो हमें देख सकेंगे. My friend said, no, I don't want to be involved in all of this. और मेरा दोस्त बोला, नहीं नहीं नहीं, मैं इस बातों में शामिल नहीं होना चाहता. But I convinced him. लेने मैंने उसे किसी तरह से उसका मन बनवा लिया. So he came and sat. तो वो आकर बैठा सामने. I took up my guitar and I started singing. मैंने गिटार लिया और बजा गीत गाने लगा. I had two songs. मेरे दो गीत. And then I took out, I had prepared on small 10-minute sermon. और मैंने एक 10 मिनट का प्रचार तैयार किया हुआ था. But more than the sermon, I was thinking, who is going to the office? और प्रचार से बढ़कर मैं देख रहा था कि कौन जो टैक्सी से उतरकर दफ्तर जा रहा है. I preached for him 10 minutes. 10 मिनट के लिए मैंने प्रचार किया. We prayed and closed. हमने प्रार्थना करके समाप्त भी कर दिए. Now this happened for a week. और ऐसा सामने दोस्त बैठा और मैं ऐसा किया करता था हफ्ते भर के लिए ऐसा हुआ. Nothing is happening. लेकिन आगे कुछ नहीं हो रहा है. But after a week, one guy comes and says, "Hey, what are you doing there in the morning at 5:30 a.m.?" और एक हफ्ते के बाद में एक व्यक्ति आकर उसने पूछा कि सुबह 5:30 बजे तुम दोनों यहाँ पर क्या करते हो? I gave Jesus his answer. मैंने यीशु का उन्हें उत्तर दिया. Come and see. आकर देखो क्या होता है. Remember Jesus said that? आपको याद है यीशु ने कहा था? The disciples came to Jesus and said, "Where do you stay?" और जब शिष्य आकर यीशु के पास पूछे, आप कहाँ रहते हो? Jesus didn't say, "Go straight, take a right, next left." और यीशु ने ये नहीं कहा कि आगे जाओ दाहिनी ओर मुड़ो, फिर आगे पहले बाईं ओर मुड़े और फिर मेरा घर वहाँ है. Jesus said, "You come and see." यीशु ने एक कहा, तुम आकर देखो. After they came out, they said, "He is the Messiah." और वे जाकर लौटने के बाद उन्होंने कहा कि वही मसीहा है. So I said, "You come and see." तो मैंने उनसे कहा, आओ और देखो. He said, "Okay, I'll come." तो उन्होंने कहा, ठीक है, आता हूँ. So he came, he sat there. तो वो आया वहाँ पर बैठा. Started playing the guitar, 2 songs. और मैं गिटार बजाने लगा, 2 गीत गाने लगा. Then just made one, 5-7 minutes sermon. 5 से 7 मिनट का मैंने एक प्रचार संदेश दिया. So he said, "I'll come tomorrow also." तो व्यक्ति कहने लगा, मैं कल भी आऊँगा. I'll bring my friend also and come. मेरे दोस्त को भी लेकर आऊँगा. But he works in another company. The other company that side. लेकिन वो दूसरी शोर में दूसरी कंपनी में काम करता है. I'll bring him and come. मैंने कहा, उसे भी लेकर आऊँ. In 6 months. 6 महीने में. There were about 70 people sitting. वहाँ पर 70 लोग इकट्ठा होने लगे. People were sitting and listening to the prayer. और लोग वहाँ पर बैठकर जो है वहाँ पर प्रार्थना और प्रचार को सुन रहे हैं. In my mind, I was waiting to do ministry. और मेरे दिमाग में मैं तो सोच रहा था कि सेवकाई करूंगा मैं. But God did it. लेकिन परमेश्वर ने कहा, ऐसी शुरुआत करो, उसने किया. So remember, it's not about full-time ministry and part-time ministry. याद रखे इस बात के बारे में नहीं कि आप पूरा समय दे दिए हो बाहर की नौकरी छोड़कर, पूरा समय परमेश्वर की सेवकाई में दिए हो या पार्ट टाइम के लिए कर रहे हो. Right, so before I left my job and I wanted to join Bible college to learn. और मैंने जब मेरी नौकरी छोड़ने से पहले और मैं बाइबल कॉलेज में जुड़ना चाहता था और सीखने के लिए. There were about 140 people. वहाँ पर 140 लोग आया करते थे. Right, so there were people who would come and take turns and lead the prayer group. Just 20 minutes prayer. और वे जो लोग वहाँ पर आते और बारी बारी से जो 20 मिनट की प्रार्थना की समय में बारी बारी से किया करते थे और निकलते थे. But God did it. लेकिन परमेश्वर ने उसे किया. Just an idea that came. और एक सोच उसने डाला. I didn't know what to do after that. और उसके बाद मुझे पता नहीं था कि क्या करना चाहिए. Thank God there were some good men and women who were, more wiser than me and who were already part of churches, so they took over the prayer group. और परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ कि और भी ऐसे जो स्त्री और पुरुष थे जो परिपक्व थे, परमेश्वर में बड़े हुए थे और उन्होंने उस समूह की देखरेख करने की जिम्मेदारी ले ली. So don't wait for the stage. तो आप मंच का इंतजार न करें. Wherever you're working, आप जहां कहीं भी काम कर रहे होगे. You may be working in the corporate sector. शायद आप कॉर्पोरेट सेक्टर में काम कर रहे होगे. You may be working in a small business. या आप छोटे व्यवसाय में आप होगे. You may be in college. या शायद आप कॉलेज में पढ़ रहे होगे. You may be in school. आप स्कूल में होगे शायद. You may be around in your house most of the time. और शायद आप ज्यादातर समय अपने घर में होगे. Do ministry. आप जहां कहीं भी हो सेवकाई करो. Ask God for creative ideas. परमेश्वर के पास सृष्टात्मक सोच के लिए मांग करो. And God will give you those ideas. और परमेश्वर आपको वो सोच विचार देगा. Amen. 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 We need to come out of this whole thing of, it was there in me. Part time and full time. और मेरे भीतर भी यही बात थी कि पूरा संपूर्ण समय काम करना परमेश्वर के लिए या थोड़ा समय नौकरी के साथ साथ. ना ना. No. We are all in full-time ministry. हम सब कभी जहाँ कहीं भी हैं, हम संपूर्ण समय परमेश्वर की सेवकाई में दिए हुए हैं. Right, thank you, Ranjit. Okay. All right. Just 4 key lessons and we'll close. I guess maybe AB, if he's here, help with the keyboard.
just four key lessons we can learn from Daniel. और दानियल के जीवन में से हम चार जो मुख्य ऐसे सीख ले सकते हैं. Number one. पहला. Daniel was not willing to compromise his standards and values. और दानियल जो है अपनी जो स्तर और अपने मूल्यों के साथ समझौता करने के लिए तैयार नहीं था. Daniel put God as the center of his life. और दानियल ने परमेश्वर को अपने जीवन का केंद्र भाग में रखा था. When you put God in the center of your life, God will begin to work things in your life. और जब आप परमेश्वर को आपके जीवन में केंद्र स्थान देते हो तो परमेश्वर आपके जीवन के बाकी हिस्सों में काम करने लगेगा. Three is influence. तीसरा है प्रभाव लाना. One man. एक पुरुष ने. One Jewish man. एक यहूदी पुरुष ने. Was able to influence an entire nation. वो एक पूरे राज्य पर प्रभाव ला पाया. He influenced the king of Babylon and the entire nation. और बाबिलोन का जो राजा है उस पर भी और बाबिलोन के पूर्ण साम्राज्य पर उसने प्रभाव किया. Finally, Daniel didn't waver when situations during hardships and challenges. और अंत में जब कठिनाई भरा समय रहा उसे सामना करना पड़ा दानियल उसके बीच में डगमगाया नहीं. Whether it was interpreting dreams and visions. और चाहे वो स्वप्नों और दर्शन का अनुवाद करना हो. Or whether it was in the lion's den. या सिंहों के गुफे में हो. Daniel was faithful. दानियल विश्वास योग्य रहा. He didn't turn away from anything. वो परमेश्वर से उसने मुंह नहीं फेरा. What an amazing life, what amazing lessons that we can learn from this man. Kitna adbhut jeevan aur kitne adbhut paath hum seekh sakte hain is purush ke jeevan mein se. And here's the best part. Aur ye behtareen bhag hai. The same Holy Spirit that worked in him is working in us. Wahi pavitra atma jo uske jeevan mein kaam kar raha tha wo hamare bheetar kaam kar raha hai. Amen. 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 Shall we rise up and just sab khade ho jaye. Respond to what we've heard today. Aur jo aaj humne suna hai uske prati hum jawab mein kadam badhaye. Just take a moment and say, God, maybe there are some areas in your life you haven't yet consecrated to God. Aur parmeshwar ke paas mein jawab mein kadam badhane ke liye samay le. Shayad aapke jeevan mein kuch aise kshetra honge jise aapne parmeshwar ke samne alag nahi kiya hai pavitra karke. Maybe it's nobody knows about it, not even your parents, your brothers, there's nobody knows, only God knows. और कोई भी इसके बारे में नहीं जानता है, ना ही आपके करीबी, ना ही आपके माता पिता दोस्त नहीं जानते हैं, सिर्फ परमेश्वर जानता है इसके बारे में. And only you know that area of your life. और सिर्फ आप ही जानते हो आपके जीवन के उस क्षेत्र के बारे में. Come on, now is the time. तो आओ, ये समय है. Say, God, this is an area of my life. आपका है परमेश्वर मेरे जीवन का ये क्षेत्र है. I want to consecrate it to you. और प्रभु मैं इसे तेरे लिए अलग करना चाहता हूँ. I don't want to live in this sin. प्रभु मैं इस पाप में रहकर जीना नहीं चाहता हूँ. The Holy Spirit will empower us. He may remind us right now. पवित्र आत्मा हमें सामर्थ्य देगा. वो हमें इस वक्त याद दिलाएगा. Come on, just go ahead. Just lift up your voice and say, God, I just surrender my heart, these areas of my life, I surrender it. आओ परमेश्वर के पास कहे और आप बोलिए परमेश्वर से, परमेश्वर मेरे जीवन के इन क्षेत्रों को तेरे सामने मैं समर्पित करता हूँ. Shall we do that, church? Shall we just lift up our voice? ऐसा करें कलीसिया अपनी आवाजों को उठाएं. You don't have to be shy. You don't have to tell anybody, but you're telling God. और आपको शर्मिंदगी महसूस करने की जरूरत नहीं है. आपको किसी से बताने की भी जरूरत नहीं है. आप परमेश्वर को बताएं. वो जानता है उसके बारे में. God knows. Just say, Lord, I surrender it. और परमेश्वर से कहे, प्रभु मैं समर्पित करता हूँ. Those battles that I've been fighting all alone. प्रभु वो जो लड़ाई संघर्ष जो मैं अकेले ही करता रहा हूँ. Inside my heart, inside my life. मेरे हृदय के अंदर और मेरे जीवन के बीच में. Lord, you come and move. मेरे जीवन के भीतर प्रभु तू आके काम कर. I consecrate my life to you. मैं अपना जीवन तेरे सामने अलग करके पवित्र करता हूँ. I dedicate everything that I do, I dedicate it to you, God. जो भी कुछ मैं करता हूँ परमेश्वर उसे मैं तेरे सामने प्रभु यीशु समर्पित करता हूँ. Let your anointing, may your anointing, कि प्रभु तेरे अभिषेक आए. Break every chain. और सभी जंजीरों को तोड़ दे. Break every yoke. हर एक जो जुआ उसे तोड़ दे. Break every work of the enemy. और शत्रु का हर एक कार्य उसे तोड़ दे. Let the light of God. कि परमेश्वर का प्रकाश. Let the spirit of God. परमेश्वर का आत्मा. Just come into those areas of weaknesses. उन कमजोरी भरे क्षेत्रों में आए. Come on, let's just lift up our voice. Come on, if you can speak in tongues, go ahead. Say, God, this is what I want to do, Lord. I want to go from here.
आप कहे हो कि परमेश्वर मैं यहां से लौटना चाहता हूं, एक बदला हुआ बदले हुए व्यक्ति की तरह जाना चाहता हूं. थैंक यू जीसस. धन्यवाद यीशु. कम ऑन, जस्ट रेज अप योर वॉइस, जस्ट वन मोर मिनट, आवाज उठा परमेश्वर से बात करें. एक और मिनट कहे यीशु धन्यवाद, धन्यवाद यीशु. थैंक यू लॉर्ड. धन्यवाद प्रभु. धन्यवाद. सरेंडर गॉड, वी सरेंडर. कहे मैं प्रभु में समर्पण करता हूं अपने आप को तेरे सामने. यू आर वर्दी. थैंक यू. तू योग्य है यीशु, तू योग्य है परमेश्वर. Our time's up, but if you feel that you want somebody to pray for you after this session, during the break, please feel free to come to any of us, any of the pastors, our volunteers. Just come and say, hey, pray for me, and I'm sure they'll be ready to pray for you. Right? So let me just close. समय तो पूरा हो गया है, लेकिन यदि आपको प्रार्थना की जरूरत है तो इस सभा के बाद में भी ब्रेक के समय में किसी भी हमारे एक पासवानों से आकर आप मिलिए, वो उनसे बात करें और आपके लिए जरूर प्रार्थना करेंगे. Let's pray. Father, we just thank you so much. पिता हम बहुत बहुत धन्यवाद देते तुझे. Thank you for your word that strengthens us. धन्यवाद तेरे शब्द के लिए जिससे हमें बल मिलता है. And Lord, we thank you for all that we've learned today. और प्रभु हम धन्यवाद उन सभी बातों के लिए जो हमने सीखा है. We pray God that we will apply it in our lives. हम प्रार्थना करते हैं कि हम हमारे जीवनों में लागू करेंगे. Use us for your glory. प्रभु हमारा इस्तेमाल कर तेरी महिमा के लिए. We thank you Father. हम तुझे धन्यवाद देते पिता. We give you all the praise. हम तुझे सारी स्तुति देते हैं. We give you all the glory and honor. तुझे सारी महिमा सारा आदर देते हैं. In Jesus name we pray. यीशु के नाम में हम प्रार्थना करते हैं. Amen. Amen.